ପକ୍ଷତା ତରଫରୁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅଭିନନ୍ଦନ। ସେଇ ମାଆଙ୍କ ପାଖରେ ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ପିଲେ ସାଇଲେନ୍ସ କରିବା। ସାଇଲେନ୍ସ ସାଇଲେନ୍ସ ଓଭର। ପିଲେ ଆମେ ଗତି ସମୀକରଣର ପ୍ରଥମ ନିୟମ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଆଜି ଆମେ ଗତି ସମୀକରଣର କେଉଁ ନିୟମ ପଢ଼ିବା? ଦ୍ୱିତୀୟ ନିୟମ। ତମେ ଜାଣିଛ ଗତି ସମୀକରଣ ପ୍ରଥମ ନିୟମ ହେଉଛି ଭି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୟୁ ପ୍ଲସ୍ ଏଟି। ଭି ଜାଣିଛ ପିଲେ କ'ଣ? ଅନ୍ତିମ ବେଗ। ୟୁ ହେଉଛି ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପରିବେଗ, ଏ ହେଉଛି ଆକ୍ସିଲେରେସନ୍ ବା ତ୍ୱରଣ, ଟି ହେଉଛି ସମୟ। ଆମେ ସେମିତି ଗତି ସମୀକରଣର ଦ୍ୱିତୀୟ ନିୟମ ଆଜି ପ୍ରମାଣ କରିବା। କ'ଣ ପିଲେ? ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୟୁ ଟି ପ୍ଲସ୍ ହାଫ୍ ଏଟି ସ୍କୋୟାର। ତାହେଲେ ପିଲେ ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୟୁ ଟି ପ୍ଲସ୍ ହାଫ୍ ଏଟି ସ୍କୋୟାର ଆମେ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରମାଣ କରିବା, ତେଣୁ ଆମକୁ ଏ ଚିତ୍ରଟି ଗ୍ରାଫ୍ ନିଶ୍ଚିତ ଦରକାର। ଗତି ସମୀକରଣ ତିନିଟା ନିୟମ କରିବା ପାଇଁ ଏ ଚିତ୍ରଟି ମଷ୍ଟ ନିଶ୍ଚିତ ଆବଶ୍ୟକ। ପ୍ରଥମେ ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍, ତାପରେ ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍। ମୁଁ ଟିକେ ମନେ ପକାଇ ଦେଉଛି ପୂର୍ବ ଭିଡ଼ିଓ କଥା, ତେଣୁ ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍ରେ ଆମେ ସମୟ ନେଉଛେ, ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍ରେ ଆମର ବେଗ ନେଉଛେ ବା ପରିବେଗ ନେଉଛେ। ତାହେଲେ ମୁଁ ତମକୁ କହିଲି ବର୍ତ୍ତମାନ ଏ ଜିରୋ ପଏଣ୍ଟରେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ପଏଣ୍ଟର ମାପ ଆମେ କିଛି ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ପରିବେଗ ହାସଲ କରିଛେ, ତେଣୁ ଏ ପଏଣ୍ଟର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ହେବ ପ୍ରଥମେ ଜିରୋ, ତାପରେ ୟୁ ଗଲେ ଜିରୋ ୟୁ, ଜିରୋ ୟୁ ପରେ ତାପରେ ଆମେ ଯେତେବେଳେ ମାନେ ସମୟ ଯେତେବେଳେ ଜିରୋ ଆମେ କିଛି ଦୂରତା ଅତିକ୍ରମ କିଛି ପରିବେଗ ଅତିକ୍ରମ କରିଛେ ୟୁ, ଯେତେବେଳେ ସମୟ ଟି ଟି ସମୟ ପରେ ଆମେ ଅତିକ୍ରାନ୍ତ ଦୂରତା ହେଲା ଭି, ଅତିକ୍ରାନ୍ତ ପରିବେଗ ବା ଆମେ ହାସଲ କରିଥିବା ପରିବେଗ ହେଲା ଭି, ତେଣୁ ଏ ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ହେବ ଟି ଆଉ ଭି, ତେଣୁ ଏଇଟା ହେଲା ଜିରୋ ୟୁ, ଏ ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ହେଲା ଟି ଭି। କେମିତି ହେଲା ବୁଝି ପିଲେ ବୁଝିପାରିଲ? ତେଣୁ ଯେହେତୁ ସମୟ ଜିରୋ ଆମେ ଅତିକ୍ରାନ୍ତ ପରିବେଗ ହେଉଛି ୟୁ ବା ଦୂରତା ହେଉଛି ୟୁ, ଏଇଟା ପିଲେ ଗୋଟେ ରେକ୍ଟାଙ୍ଗେଲ ବା ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ର, ତେଣୁ ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର ଏଇ ପୋଜିସନରେ ପ୍ରସ୍ଥ ସହ ସମାନ। ଯଦି ଓଏ ହେଲା ୟୁ ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ସି ଡି ମଧ୍ୟ ୟୁ ହେବ, ତେଣୁ ଓସି ଯେତେବେଳେ ଟି ନିଶ୍ଚିତ ଭାବେ ଏ ଡି ହେଇଯିବ ଟି। ତାହେଲେ ପିଲେ ଦେଖ ବି ସି ହେଲା ଆମର ଭି, କାରଣ ଆମେ ସମୟ ଟି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଅତିକ୍ରାନ୍ତ କରିଛେ ଭି, ତେଣୁ ଏ ବିନ୍ଦୁର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ଟି ଭି କେମିତି ଆଇଛି ନା ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍ରେ ଟି ତାପରେ ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍ ଭି, ତାହେଲେ ପିଲେ ଏଇଟା ହେଇଛି ୟୁ, ଟୋଟାଲଟା ହେଲା ଭି, ତେଣୁ ଭିରୁ ୟୁ ଫେଡ଼ିଲେ ଆମେ ବି ଡି ପାଇବା, କାରଣ ବି ଡି ପାଇବା ପାଇଁ ବି ସିରୁ ସି ଡି ଫେଡ଼ିବା, ବି ସି ହେଉଛି ଭି ଆଉ ବି ଡି ହେଉଛି ସି ଡି ହେଉଛି ୟୁ, ତେଣୁ ବି ଡି ହେଲା ଭି ମାଇନସ୍ ୟୁ। ତାପରେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗତି ସମୀକରଣ ଦ୍ୱିତୀୟ ନିୟମକୁ ପ୍ରମାଣ କରିବାକୁ ଯିବା। ତାହେଲେ ପିଲେ ଓ ଏ ଡି ସି ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ତମେ ଜାଣିଛ, ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଇଣ୍ଟୁ ପ୍ରସ୍ଥ ବା ଓ ଏ ଇଣ୍ଟୁ ଓ ସି ବା ଓ ସି ଇଣ୍ଟୁ ଓ ଏ। ତାହେଲେ ମୁଁ ତମକୁ କହୁଛି ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଓ ଏ ଡି ସି ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଇଣ୍ଟୁ ପ୍ରସ୍ଥ। ଦୈର୍ଘ୍ୟ ପିଲେ କେତେ କହିଲ? ଓ ସି ଇଣ୍ଟୁ ଓ ଏ ପିଲେ ମନେ ରଖିଲ। ତାହେଲେ ତ୍ରିଭୁଜ ଏବିଡ଼ିର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ କ'ଣ ସୂତ୍ର? ହାଫ୍ ଭୂମି ଗୁଣନ ଉଚ୍ଚତା, ହାଫ୍ ଭୂମି କହିଲେ ଏଡି, ଭୂମି କହିଲେ ପିଲେ କେତେ? ଏଡି, ଆଉ ଉଚ୍ଚତା କହିଲେ କେତେ ପିଲେ? ବିଡି। ପିଲେ ବୁଝିପାରୁଥିବ ନିଶ୍ଚୟ, କାରଣ ଆମେ ଗତି ସମୀକରଣ ଦ୍ୱିତୀୟ ନିୟମ ପାଇବାକୁ ହେଲେ ଓ ଏ ବି ସି ଗୋଟେ ଚତୁର୍ଭୁଜ ଦେଖିପାରୁଛ, ଏଇ ଚତୁର୍ଭୁଜର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହିଁ ଦ୍ୱିତୀୟ ସମୀକରଣର କ'ଣ ନିୟମ ଉପରେ ଆଧାରିତ। ତେଣୁ ଏଇ ଟ୍ରାପିଜିୟମର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ହେଉଛି ଏ ଗୋଟେ ରେକ୍ଟାଙ୍ଗେଲର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଯୁକ୍ତ ଏ ତ୍ରିଭୁଜର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ, ଦୁଇଟା ମିଶିଲେ ଓ ଏ ବି ସି ଟ୍ରାପିଜିୟମର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ମୁଁ ପାଇବି। ପିଲେ ବୁଝିପାରୁଛ? ତେଣୁ ଆୟତ କ୍ଷେତ୍ରର କ୍ଷେତ୍ରଫଳ ଓ ସି ଇଣ୍ଟୁ ଓ ଏ, ଓ ସି ପିଲେ କେତେ? ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଲେଖା ହେବ ଓ ସି ପିଲେ, ଓ ସି ଜାଗାରେ ମୁଁ କେତେ ପକାଇବି ନା ଓ ସି ଜାଗାରେ ପିଲେ ପକାଇବି ଟି, ଓ ଏ ଜାଗାରେ ପକାଇବି ୟୁ, ହାଫ୍ ରହିଲା ପିଲେ ତାହେଲେ ଏ ଡି ଜାଗାରେ ପିଲେ କେତେ ପକାଇବି? ସେ ଟି, ବୁଝିପାରିଲ? ବି ଡି ଜାଗାରେ କେତେ ପକାଇବି? ଭି ମାଇନସ୍ ୟୁ ପିଲେ ପକାଇଲି। ତାପରେ ଆମେ ଦେଖିବା କେତେ ହେଉଛି, ତାହେଲେ ଏଇଟା ପିଲେ ଏସ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ହେଇଗଲା ଟିରେ ୟୁ ଗୁଣିଲେ କେତେ ହେବ? ୟୁ ଟି ପ୍ଲସ୍ ହାଫ୍, ଏଇଟା ପିଲେ ଟି ଭି ମାଇନସ୍, ତମେ ଜାଣିଛ ଭି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୟୁ ପ୍ଲସ୍ ଏଟି, ଭି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୟୁ ପ୍ଲସ୍ ଏଟି। ତାହେଲେ ଭି ମାଇନସ୍ ୟୁ, ଭି ମାଇନସ୍ ୟୁ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ? ଏଟି। ତେଣୁ
आमे एटी ए टी जगह रे हमर ए टी रहला पिले केते रहला ए आउ हाफ टी इनटू ए टी ए टी इनटू बी टी बी टी केते की पिले वी माइनस यू तेनु वी माइनस यू होउची हमर ए टी तेनु वी माइनस यू जगह रे मु केते पकेई पिले कहलेटा वी देखो एटा को लेखिबो जेहेतु रे ब्रैकेट दे दबो किसी की आयत क्षेत्र करवा दरकार नहीं हाफ टी हाफ कौन पिले टी देख हाफ रहा पिले के टी इंटू ए टी भि माइनस यू बा ए टी पिले बाहर कली ताले एस इज इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर जे प्रथम तुम्हें गति समीकरण जो नियम बुझिथिव यदि द्वितीय समीकरण बुझापी सहज हम कारण द्वितीय समीकरण ओ ए बी चतुर्भुजर क्षेत्रफल आधारित जहाँ आम ये समीकरण गुड़िक मोर बहुत इच्छा थिला जे लाइव क्लास गुड़िक बुझापी अनिरुद्ध सहयोग्रम बहुत चेष्टा करूँ लाइव क्लास करने को संभवपर है बिले आम पाखे एत सोर्स ना तेणु आमको टे सब्सक्राइब सेयार कर पिले आम निश्चित परवर्त मुहूर्त पिले तुम आर वर्ष दशम हो जाती माँ का दया जोग थी सब क्लास गुड़िक लाइव क्लास करी तेणु से तुम मानक कृपा दरकार टी सब्सक्राइब आए घंटी बजेदेव पिले तेणु तुमको मोर एक अनुरोध तेणु एस इज इक्वल टू यूटी प्लस हाफ एटी स्क्वायर भिडियो गुड़ पिले सेयार कर तेणु तापर आम आसवा गति समीकरण तृतीय नियम उपर टे आलोचना करवा तेणु तृतीय नियम आम कौन दे देखा पिले चित्रटी लिभ कारण चित्रपाई ये चित्र रे आमर गति समीकरण तीनोटी नियम आधारित समस्त को मोर अनुरोध गति समीकरण ये तीनोटी नियम को मन रखा सहित तार प्रमाण मध्य पिले निश्चित भाव मन रखिब कारण एगुड़िक बहुत बहुत इम्पोर्टाट तुम प्लस टू साइंस जो मैंने पढ़व सेटा निश्चित भाव तुम आवश्यकता अच्छी तेणु समस्त को मोर अनुरोध एगुड़ी गति समीकरण नियम गुड़ी भल कि बुझ कारण मुझे धीरे धीरे बुझौची जदि कमेंट दब मुझे कष्ट बुझाक तुमको चेष्टा करी तेल पिले वर्तमान समय आम बदली तेणु मन को परिवर्तन करी तुम्हें एक लय तुम साधना क्षेत्र में आगे चल तेणु विज्ञान बह को भल भाव अध्ययन कर बीट बै बीट स्थिर मस्तिष्क तुम्हें बहुत कथा जापर एवं तुमको सहज लगे तेणु विज्ञान आम भारत माता नितांत आवश्यक आम जहाँ आगे विज्ञान बल में आगे तेणु विज्ञान को समस्त अध्ययन कर पिले मोर विशेष अनुरोध तुमको तेणु तापर आम जा पिले तृतीय नियम तृतीय गति समीकरण देख तृतीय गति समीकरण ताले तृतीय गति समीकरण कौन आम से ग्राफ रु चल ताले एस इज इक्वल टू वर्तमान तृतीय गति समीकरण नियम देख प्रमाण कर पिले कौन प्रमाण कर ना आमर भि स्क्वायर इज इक्वल टू भि स्क्वायर माइनस यू स्क्वायर इज इक्वल टू टू ए एस एस कौन पिले डिस्प्लेसमेंट बा विस्थापन टू ए एस तेणु आमको यह प्रमाण करने पड़ो देख पिले किमती प्रमाण करवा प्रथम आंसर ताले पिले तुम जाच समस्ते जाच यू हूँ प्रारंभ आउ थे टी तुमको मन पकई दे यू हूँ प्रारंभिक परिवेग भी हूँ अंतिम परिवेग ए हूँ आक्सिलेरेसन त्वरण एस हूँ डिस्प्लेसमेंट बा विस्थापन तुम जाच विस्थापन मुझे जो राशि द्वारा सर्वनिम्न दूरता सह दिग सूचित हुए आम विस्थापन कौ प्रमाण पे देख एस इज इक्वल टू ओ ए बी सी ट्रापिजियम क्षेत्रफल ओ ए बी सी ट्रापिजियम कौन क्षेत्रफल ट्रापिजियम कौन
ले क्षेत्र फल तेणु ए सी इक्वल टू ओ ए बी सी ट्रापिजियम क्षेत्रफल ये ट्रापिजियम क्षेत्रफल आम पढ़ा तेणु तुम समस्ते जाच ट्रापिजियम क्षेत्रफल है समांतर बाहु द्वयर दैर्घ्यर समष्टि इंटु मुझे मन पक समांतर बाहु द्वयर दैर्घ्यर समष्टि इंटु उच्चता समांतर बाहु द्वयर दैर्घ्यर समष्टि द्वारा दैर्घ्यर कौन किले समष्टि इंटु उच्चता ट्रापिजियम पढ़ाला पढ़व इंटु कौन उच्चता ताहले पिले ये देख ताहले समांतर बाहुद्वय किए रही पिले देख एस इजिकल टू समांतर बाहुद्वयर दैर्घ्यर समष्टि हाफ इंटु सरी हाफ इंटु समांतर बाहुद्वयर दैर्घ्यर समष्टि इंटु उच्चता यहाँ है ट्रापिजियम क्षेत्रफल सूत्र सेतबेले आम द्वितीय नियम गोटे ट्रापिजियम क्षेत्रफल को दुई भाग कर देते रेक्टांगल क्षेत्रफल युक्त गोटे ट्रायंगल क्षेत्रफल तेणु रेक्टांगल कह आयत क्षेत्र क्षेत्रफल युक्त त्रिभुजर क्षेत्रफल कि ट्रापिजियम क्षेत्रफल को नहीं तृतीय नियम बेस कर खाली मन रख ट्रापिजियम क्षेत्रफल तुम जान हाफ इंटु समांतर बाहुद्वयर दैर्घ्यर समष्टि इंटु उच्चता तेणु हाफ समांतर बाहु दुटा किए रे ओ ए युक्त केते बी सी ओ ए युक्त बी सी हाइट पिले रहा ए डी हाइट ओ सी बा ए डी आईटा नाइंटी डिग्री नुह कि यहाँ निश्चित ट्रापिजियम टा एमती पिले देख है ट्रापिजियम टा एमती नाइंटी डिग्री है वर्धित होटा है ट्रापिजियम पिले बुझिपार ए दीटा भाव समांतर आईटा दीटा भाव असमांतर ताले ओ ए इंटु बी सी इंटु ओ सी ओसी है पिले कौन उच्चता ताले तुम्हें जान ओ ए हेला यु पिले तुम्हें जान ओ ए हेला यु प्रारंभिक बेग परिवेग बी सी हेला पिले भी मैंने ये बी सी हेला पिले के भी तापरे ओसी पिले के नहींचे टी ओसी हेला के टी तापर आम बस एस इज इक्वल टू हाफ इंटु ओ ए जगार यु प्लस बी सी जगार पिले भी ओसी जगार के बसवा टी ओसी जगार के बस पिले टी तमर के यु प्लस भि बै टू इंटु टी तुम्हें जान पिले भि इज इक्वल टू के यु प्लस ए टी भि इज इक्वल टू के जान पिले यु प्लस ए टी तेणु ए टी ताले एटा आमर के बस भि इज इक्वल टू यु प्लस ए टी ताले आमे ए टी जगार मूल्य बसवा देख ए टी होची भि माइनस यु ताले भि माइनस यु इज इक्वल टू ए टी एटा आम जाचे ताले भि माइनस यु बै ए टी जदि आम बसवा ताले टी इज इक्वल टू के हम बिले कह मत आगे बाहर करवा भि माइनस यु बै एला के तेणु ये आम टी जगार बसइले भि माइनस यु बै ए मन रख ली जगार मूल्य बसवाई मु प्रथम समीकरण रु बा गतिर प्रथम समीकरण रु टी मूल्य पाइबाक चेष्टा करें लास्ट रे टी अच्छे तेणु भि इज इक्वल यु प्लस ए टी मुझे देख युटा प्लस एक माइनस भि माइनस यु बै ए टी टी पाई मैंने यहाँ गुणा होकर हराहला भि माइनस यु बै ए ताले एस इज इक्वल टू हाफ रहा पिले यु प्लस भि रहा टी जगार के बसवा ना भि माइनस यु बै ए टी जगार के बसैली भि माइनस यु बै ए ताले केते हला एस इज इक्वल टू पिले रहा के ना एटा यु प्लस भि एटा भि मार भि स्क्वायर माइनस यु स्क्वायर आउ के चेंज कर दियो यु प्लस भि जा भि प्लस यु होची सेया भि माइनस यु रहा हाफ टा एटी रहा पिले हाफ टा गुणा हम बै टू ए टू ए गुणा हेल्ला टू ए हबन ताले टू एटा हरा से कम गुणा हम टू ए एस इज इक्वल टू भि स्क्वायर माइनस यु स्क्वायर
কারণ এটা এ প্লাস বি ইন্টু এ মাইনাস বি, এ স্কোয়ার মাইনাস বি স্কোয়ার নুহে, তেমন ভি স্কোয়ার মাইনাস ইউ স্কোয়ার টু এটা হরাই গেছে সে করে গুণা হলা টু এ এস ইজ ইকাল টু ভি স্কোয়ার মাইনাস ইউ স্কোয়ার, টু এ এস ইজ ইকাল টু ভি স্কোয়ার মাইনাস ইউ স্কোয়ার টু। পিলে বুঝি পারলা সমস্তে? তেমন এই অঙ্ক গুলিকে তৃতীয় গতি সমীকরণ নিয়ম গুলিকে প্রমাণ করিব, সমস্ত চেষ্টা করিব তিনটা নিয়মকে মনে রাখিয়াকু, যা যা ডাউট রহিব পচারিব, মু নেক্সট ক্লাসরে আ উপরে প্রোবলেম গুড়িক সমাধান করিবি, তাপরে সমবৃত্তীয় বেগ গুড়িক পড়িবি, ইউনিফর্ম সর্কুলেশন মোশন তেমন পড়িকি আসিব, যাও মাঙ্ক পাখে টিকে সাইলেন্স করিবা, যাও অনুরোধ ভাবু উৎসাহ দেবারু এ ক্লাস গুড়িক হচ্ছি, নহেলে আদৌ হয়েপারন্তা হয়েপারন্তা না, তেমন তাঙ্কর সহযোগ অত্যন্ত জরুরি, তেমন মাঙ্ক পাখে আউ কিছুদিন পরে ইংলিশ ক্লাস গুড়িক যাব, তাহলে মাঙ্ক পাখে টিকে সাইলেন্স করিবা, পিলে সাইলেন্স সাইলেন্স ওভার মা।